वोकल कॉर्ड के लिए बेस्ट है एक तो ये स्वासारी गोल्ड दो ये वोकल कॉर्ड से लेकर के लंग तक को रिपेयर करती है। दूसरा इसके लिए सिंपल इलाज है त्रिकुटा चूर्ण और बहेड़ा, और एक है स्वर्ण वसंत मालती, ये 5 ग्राम ले लेना। ये त्रिकुटा बहेड़ा 20-20 ग्राम, 5 ग्राम स्वर्ण वसंत मालती 1-1 ग्राम सैसे चाट लेना, आपको पहले दिन से आराम होना शुरू हो जाएगा। और गरारे क्या करो, गरारे में ये बहेड़ा हल्दी और बबूल की छाल उबाल लो, बहेड़ा हल्दी इसको उबाल करके थोड़ा सेंधा नमक डाल के उससे गरारे करो। और योग में सबसे अच्छा उज्जाई प्राणायाम इसके लिए कपालभाति और उज्जाई और सर्वांगासन, और ये पॉइंट दबाना।